वीडियो क्रिएट कीजिए. It will take some time to reload. और अपन जा रहे हैं स्ट्रेट ड्राइविंग का करते हुए. हाँ, मैं वैसे इधर पूरा 4th नंबर पे यहाँ बता रहा साइड पे डस्टबिन को लात मार दी. ओके, तो मेरे को मेट्रो करना है जल्दी पहुँचने के लिए. थोड़ा स्पीड, थोड़ा और स्पीड, थोड़ा स्पीड. ये क्या हुआ? ये मार्कस किंग है जो अपन को सता रहे हैं. ओ, पुलिस वाले आई हुए हैं. अरे अच्छा, रेड डाउन सुन, इसको छोड़ो और हारो और हीटम वापस एक रात में देंगे. डरना भी नहीं है. मैं देखेंगे स्कैनर. मेरा मैरो जल्दी हो गया. तो अपन इधर डॉग बॉक्स खोलेंगे. प्रीमियम क्रेट है. गाड़ी मिलेंगी. सबर ये ब्लू प्रिंट कार है. साथ में फिर से मैप में जाएंगे. के गैराज पे अपन है. एंड हियर इज दिस कार से अनलॉक हो सकते हैं. BZR है, फ्री का है भाई साहब. नई कार कंप्लीट हो गई. ये फ्रंट टायर को लाती है. कई सारे अपन कार दिख रहे हैं अभी भी. फिर से चलो मैप में जाएंगे. क्लेम कर लेना 2000 क्लास. 2000 का पैसा आ गया. अपन जीत के फोर्स का के लिए एक देखना. तो क्या नेक्स्ट चेक करेंगे. तो अपन को एक ही चाहिए. एक अपोनेंट है. मार्कस किंग टॉप यस तक है. तो फिर इधर से करेंगे. बस only 5 minutes and it is a skin starter. First hardly anyone to rest cannot beat your run out.
Perfect. सीखे. Tap here to continue. Cars left. अभी कोई की कार है. शायद ये इधर पेट्रोल का होगा. हाँ मैं आई. बहुत मज़ा आ रहा है. To take off from the start line like a pro. Tap on the gears to green to use a takeoff boost. And it also gives you my mind, but anyone else is gonna be a true race. तो कुछ नहीं बस. अरे भाई तो हम पीछे हो गए. 26 मिनट्स और मेरी कार बहुत तेज चल रही है. बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत अच्छा है. सम मोर मिनट्स और अपन ये लेवल 1 पे हैं. और आई डोंट फील मच बेटर. अपन को बहुत आगे छोड़ डाले. ओह नाइट फिर इसको बढ़ाया. ओह मेरा नाइट फुल हो रहा. इसको बहुत पीछे छोड़ दिया. अच्छा ये 8 टाइम है. Only 7 minutes and there I leave it as I was going through straight. चलो इसको. अपन चलो फिर जीतेंगे. खुद खेल लेते हैं पर ये दिल्ली रन नहीं हो पाया. चलो इसको कंप्लीट करेंगे. अब हम फिर फ्लाई व्हील मिली और बस आज के लिए इतने. और अपने इधर कुछ व्यूज़ देखेंगे. बीच में मेरी वो वीडियो में रोक गया था कुछ एक 5 सेकेंड 7 सेकेंड के लिए रोक दिया था. तो फिर इसलिए वो देखना उतना ये नहीं कर रहा था. आगे भी अपन थोड़ा ये करेंगे. आई होप चलो ये अपन को अब अपग्रेड करना सिखा रही. सुपर कार्स अनलॉक टॉप स्पीड. स्लॉट फ्लाई व्हील करेंगे. इंस्टॉल करते हैं. इंस्टॉल लगेंगे. ओके टॉप स्पीड लगी. डोंट क्लिक साइलेंट. पीपल विल लाइक इट एंड इन फेज. और बहुत मज़ा आ रही. ये सब होता है. इट शुड बी इनफ टू सेटिस्फाई. और क्लेम कर लेंगे. ओह 5 गोल्ड भी मिलता है अपन को. कार सेलेक्ट करनी है. ओके ओनली 9 मिनट्स लेफ्ट. और अपन इधर ड्रिफ्ट भी करेंगे. इसे ब्लैक मूवमेंट लुक्स फॉर डू सम done it's in ridiculous publish extra guys down slow. अच्छा देखिए वो बूस्ट थोड़ा सा थोड़ा ऐसा ड्रिफ्ट करूँगा. फिर ऐसा ऐसा ड्रिफ्ट करूँगा. वो सब में कार्य करते देख के. ओह तो यहाँ से ड्रिफ्ट करना है. ये ड्रिफ्ट करते ऐसा नहीं निकलना है. इधर पहाड़ है. मेरे को से डाउट आ रहा है. स्ट्रेट ऑन टू प्रॉपर ड्रिफ्ट. अच्छा तो फिर राइट है तो फिर राइट को बेंड करना. ओ ओ ओ ओ स्ट्रेट आउट टू बी ड्रिफ्टर. मैं इधर नाइटर लगा फुल जाऊँगा. नाइटर थोड़ा स्लो जा रहा हूँ. तो फिर ड्रिफ्ट करना. स्ट्रेट टू टेक लेफ्ट है.
लेफ्ट का था, लेफ्ट ड्रिफ्ट करनी है। ओ स्ट्रेट आउट ऑफ स्टॉपिंग ड्रिफ्ट। ओके ओके, फुल स्पीड में अब अपन जा रहे हैं। कार डैमेज तो हो गई और अच्छे राउंड जीते। बटे बैग्स इन माउंटेन, नाइस कीपिंग्स एंड ये 11 1 and yeah, it's can continue. I think for today it's wait शायद अभी भी मैं सुनूंगा। Only 11 minutes, it's okay. Thank you. So keep reading. तो next trade। तो फिर आज के लिए बस इतना काफ़ी